बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज बुध 23 अक्टूबर। मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, ताज़ा तरीन अपडेट के साथ हाजिर हूँ। बदलबद इस वक्त बारिशों का एक मगरबी सिस्टम मुल्क के बालाई इलाकों के ऊपर मौजूद, जिसकी वजह से कल शाम रात से मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में हल्की फुल्की ठंडी हवाएं चलने का सिलसिला शुरू हो चुका, जबकि खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों में जमकर बारिशें बरसी। बाज़ इलाकों में तूफानी बारिशें और शदीद गरज चमक के साथ यालाबारी भी हुई। इस दौरान सबसे ज्यादा बारिशें मालम जब्बा, दरोश और मलहिका इलाकों में हुई। ताहम आने वाले 24 घंटों के दौरान कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों, बालाई शुमाल मशरकी पंजाब के बहुत से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश के इम्कान मौजूद। बाज़ इलाकों में आंधी चलने के इम्कान, बालाई इलाकों में पहाड़ों पर जबरदस्त बर्फबारी मतवक्के, जबकि मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम खुश्क और रात के औकात में सर्द रहने का इम्कान। तफसीलात के मुताबिक तमाम सूबों का जिक्र करें तो पंजाब के ज्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क रहने का इम्कान। ताम रावलपिंडी, अटक, चकवाल, झेलम, मरी, गिलियात और गिरदोनुमा में मतला बरआलूद रहने के अलावा तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को। गुजरावाला, शेखुपुरा, मंगला, साहिवाल, चकवाल और फैसलाबाद समेत सियालकोट, लाहौर, हाफिजाबाद, बहावलनगर, बहावलपुर, मुल्तान और मलहिका इलाकों में सुबह और शाम के औकात में स्मोक का राज मजीद बढ़ने का इम्कान है। सिंध और बलूचिस्तान के बेशतर अजला में मौसम खुश्क रहने की तवक्को, जबकि खैबर पख्तूनख्वा के ज्यादातर इलाकों में मतला बरआलूद रहने के अलावा चित्राल, दीर, सवात, कोस्तान, दीर, बाजोड़, मोहम्मद खैबर, पेशावर, मर्दान, कोहाट, हंगू, करम और बनीर समेत एबटाबाद, मानसेरा में गरज चमक के साथ बारिशों का इम्कान। बारिशों का यह सिलसिला अगले 2 से 3 रोज तक जारी रहेगा। रिपोर्ट के साथ